कृष्ण महाराज बहुत सुंदर जगह है, बहुत आनंद आता है गोवर्धन की इस जगह पर। अंदर से परिक्रमा करें तो आप। हरे कृष्ण। गोवर्धन महाराज की जय। गिरिराज धरण की जय। गिरिराज जी का सुंदर उपवन। बहुत दिल लगता है बारिश के मौसम में अगर आप परिक्रमा करें। अभी हाल ही बारिश हुई, बड़ा आनंद है। छोटा सा रेस्ट हाउस वन विभाग का, राजकीय समर हाउस, बहुत ही खूबसूरत। बैठने की व्यवस्था, आराम करिए थोड़ी देर, 5-4 मिनट, फिर चलिए आगे परिक्रमा पे। गोवर्धन गिरिराज जी की अनुपम छटा। कृष्ण चरण कृष्ण चरण सुखदाई, इन चरणन की चरण पादुका। राजस्थान एंट्री गोवर्धन के अंदर, सुंदर एरिया, और आज तो आनंद ही आ रहा है। बारिश ने एक अलग ही छटा बना दी है गोवर्धन जी की। वाह।